अगर आपने एक नया हेडफोन या फिर ईयरफोन परचेस किया है और अगर आप उसकी साउंड क्वालिटी को टेस्ट करना चाहते हैं तो फिर आप किस तरह से कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यूट्यूब पर जाइए एंड वहाँ पर आप सर्च कीजिए बोहेमियन रैप्सोडी। इसके बाद आपके सामने वो सबसे पहला सॉन्ग्स आएगा, उसको आप प्ले कीजिए एंड देखिए कि आपका जो हेडफोन या फिर ईयरफोन है वो किस तरह से परफॉर्म कर रहा है। क्योंकि ये जो सॉन्ग है, इस सॉन्ग पर आपको हाई वेव, लो वेव, वोकल, इंस्ट्रूमेंट ऑलमोस्ट सब कुछ मिल जाएगा, जिसकी मदद से आप अपने हेडफोन या फिर ईयरफोन का जो साउंड क्वालिटी है उसको बहुत ही अच्छी तरीके से टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें।